Hello everyone, hello and welcome back to the channel Moto Travel. And right now we are back again here with another video. And as you all know that we are dealing with the clutch series of RX motorcycle, and we have already done two videos related to this. You can find the link in the description, and even at the end you will get the suggestion. Meanwhile, you watch this video, and this video is related to the noises that we get in RX 100 or 135 setup. To ki ye noise kahan se aata hai, from where this noise come, and what are the reasons, and how can all those be rectified. Video will be in a bilingual language, main hindi aur english dono mein address karunga. Aisa kuch typical nahi rahega ki pura hindi mein rahega aur pura english mein rahega, to sabhi ke samajh mein aa jayega, isme koi problem nahi hona chahiye. I hope so. Let's start the video without any further delay and get into the point. Right now over here I am having a clutch setup of RX 100 and a few clutch plates and friction plates over here. As you have previously seen in my videos, I have explained you the way ki kaise hum log clutch ko assemble karte hain aur clutch plates ko lagane ka sahi tarika kya hota hai, what is the right way to fit the clutch plates, and how we need to assemble the plates, and how we can swap the RX 100 setup with a RX 135 one on a RX 100 motorcycle. So this video is gonna be basically regarding the clutch noise that we used to get, and that is also called as the humming noise, you know, or people used to get that cut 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 kind of noise from the clutches, and that noise happens to come from the right hand side of your motorcycle, that is the clutch cover obviously, and we used to get that sound from there. So there are very various sources of that sound. So before coming to that, main ek baar fir se bata dun ki abhi hum log dekhenge is video mein ki jo hamari motorcycle mein cut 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 ki noise hai, khada khada ki noise aati hai clutches se, to wo kahan se aati hai aur kis tarike se wo होता है और उसको रेक्टिफाई करने का तरीका क्या है. ठीक है, तो सबसे पहली बात ये जान ले कि दैट नॉइज़ कम्स फ्रॉम वेरियस सोर्सेज. देर आर मल्टीपल सोर्सेज, देर आर 3 to 4 सोर्सेज ऑफ दैट साउंड. तीन चार जगह से वो साउंड आ सकती है. तो इस वीडियो में हम लोग फटाफट करके एक एक जगह को देख लेंगे और उसका समाधान क्या है वो भी देख लेंगे. तो सबसे पहला और मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो नॉइज़ आने का जगह है, द फर्स्ट मोस्ट यू नो क्रूशियल पॉइंट फ्रॉम वेयर द नॉइज़ स्टार्ट टू कम इज फ्रॉम द क्लच बेल. So this is the housing, as I have already told you, this is the outer housing, you know, and or the clutch basket is also called as clutch basket, or ye hai clutch bell. So ye clutch bell or clutch housing jo hai, this is connected via 3 rivets, you know, rivet jisko hindi mein local jagah pe repeat bhi kehte hain. So this is connected via repeats or rivet. To kabhi kabhi kya hota hai ki ye rivets loose jata hai, sometimes these rivets, and you know they have internally all around these rivets there are rubber washers over there, you know, round washers over there. I will attach a pic of it, and you will find those round washers over there. वो washer लगे होते हैं वहाँ पर और जिनके वजह से वो जो sound होता है वो damp हो जाता है. तो कभी कभी क्या होता है कि वो rubber loose हो जाता है, and once that rubber become loose, ये जो है ना इसमें play आ जाता है. मेरे किसी भी clutch bell में play नहीं है unfortunately, so I am not able to show you that. And if you refer to one of my previous video related to 5-speed, in that you will find that play sound over there. तो वहाँ पे जो प्ले होता है वो प्ले साउंड यहीं से आता है, यू नो, ये और ये, इन दोनों का अटैचमेंट लूज़ हो जाता है, रबड़ जो है टैंपिंग रबड़, और इन दोनों के बीच में एक टू एंड फ्रो मोमेंट शुरू होता है जिसकी वजह से वहाँ साउंड आने लगता है. तो पहला प्लेस वहाँ होता है. सेकेंड पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट फ्रॉम वेयर द साउंड स्टार्ट टू कम इज दिस प्लेस ओवर हियर. इफ़ यू लुक वेरी क्लोजली ओवर हियर, देन यू विल फाइंड यू नो स्पेसिफिक ग्रूव काइंड ऑफ प्लेस. You might be able to note over here. See here, when I, you know, move my screwdriver over here, and you will be able to see, you know, these 1, 2, 3, 4, 5, or maybe 4. These are the fitting marks, or the, you know, called as scotching marks. तो ये marks की वजह से क्या होता है ना कि यहाँ पे gap बढ़ जाता है. See now I have put in the clutch plates over here, and you will see over here. ये देखिए, आप देख सकते हैं यहाँ पे gap कितना ज़्यादा है. You know, I have attached it to one side, and you will be able to see over here gap bahut zyada hai. See, on each of the grooves you will be able to see there is a large gap. You can see over here. So what will happen once you have fit this on your motorcycle with such gap, aisa gap jab aur aap usko motorcycle mein laga chuke hain, to tab kya hoga ki aapka clutch jab bhi yahan rahega to ye aise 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 halka halka move hota rahega. To ye jo bhi aap खड़खड़ खड़खड़ की जो साउंड आ रही है इसमें से ना, ये देख सकते हैं आप, इतना मूवमेंट है इसमें. तो ये मूवमेंट क्या होगा ना कि जब स्पीड में गाड़ी रहेगा या फिर जब गाड़ी स्टार्ट कर लेंगे, सोचिए इसकी स्पीड कितनी होगी, इट विल बी एट हायर आरपीएम एंड दिस विल मेक अ कंटिन्यूस नॉइस ऑफ खड़खड़ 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 लाइक दिस. सो यहाँ पर ये प्रॉब्लम आता है. तो ये
क्लच रेगुलर चलते चलते ये बास्केट में यहाँ पे ग्रूव बन जाता है, यू नो दे मेक अ ग्रूव काइंड ऑफ थिंग ओवर हियर एंड देन द साउंड स्टार्ट्स टू कम. तो दिस इज अ यूज क्लच प्लेट, सॉरी दिस इज अ यूज्ड क्लच हाउसिंग और असेंबली. लेट मी शो यू ऑन एन अनयूज्ड वन दैट हाउ दिस फिट. यू कैन सी ओवर हियर दैट दिस इज इम्परफेक्ट एंड देयर इज अ ह्यूज गैप ओवर हियर एंड आई विल कीप इट हियर एंड ब्रिंग एंड अनयूज्ड new one. This one, as you can see over here, I am having a brand new, you know, kind of old stock one, right? So मैं सिर्फ इसमें आपको दिखाता हूँ कि यही क्लच प्लेट को मैं यहाँ से उठा के आई विल टेक इट आउट एंड आई विल पुट इट ओवर हियर. ऑल राइट, इसको साइड कर लेते हैं. ये रहा यहाँ पे, ये है क्लच बास्केट नया और आप देखिए इसमें बिल्कुल भी प्ले नहीं है. इट्स अ वेरी यू नो मार्जिनल और इवन नॉट इवन इक्विवेलेंट, यू नो इट इज़ लाइक ऑलमोस्ट इट इज़ नेग्लिजिबल. तो ऐसा जगह होना चाहिए, ऐसा प्ले होना चाहिए या फिर इतना क्लोज होना चाहिए, तब जाके फिर यू विल नॉट गेट एनी काइंड ऑफ साउंड ओवर देयर. सी वंस अगेन आई एम टेलिंग यू दैट कि यहाँ पे जब गैप बढ़ जाता है, वंस द गैप ओवर हियर इंक्रीजेज बाई कंटिन्यूस रनिंग ऑफ यू नो क्लच प्लेट्स, तो देयर वी गेट यू नो ग्रूव काइंड ऑफ थिंग्स एंड बिकॉज ऑफ दैट दिस मेक्स द अननोइंग नॉइज. सो इन दिस केस वॉट यू हैव टू डू, देर इज़ नो अदर ऑप्शन. अगर ये प्ले बहुत कम है, दैट प्ले इज़ वेरी मार्जिनल और वेरी लेस, देन यू कैन यूज लिटिल बिट ऑफ फाइलिंग ओवर हियर. बाय फाइलिंग यू कैन फाइल इट ऑफ एंड देन पुट योर फ्रिक्शन प्लेट्स एंड क्लच प्लेट्स ओवर देयर एंड यूज़ इट. अगर हल्का सा है तो, अगर बहुत ज़्यादा है तो आपको ये बास्केट चेंज करना होगा और नया बास्केट लगाना होगा. ठीक है, नया बास्केट मार्केट में आफ्टर मार्केट मिल जाता है, अगर आपको ओरिजिनल मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है. पहला नॉइज हमने देखा कि फर्स्ट नॉइज इज कमिंग फ्रॉम द बेल एंड द रिवेट्स, एंड इन दैट केस इफ यू आर गेटिंग नॉइज फ्रॉम द रिवेट्स एंड बिकॉज ऑफ द प्ले बिटवीन द बॉस एंड द बेल, देन यू टू गेट ऑल दोज डैम्पर रबर्स चेंज एंड गेट इट री रिवेटेड एंड इट विल बी फाइन एंड इट विल बी साउंडलेस. ऑल राइट, अब हम लोग देखेंगे एक तीसरा सोर्स जहाँ से साउंड आ सकता है. तीसरा भी एक सोर्स है भाई, तीसरा सोर्स काफ़ी इंटरेस्टिंग है और वो भी हम बताते हैं आपको कि वो साउंड कहाँ से आ सकता है. ये है RX 100 का ही क्लच बॉस. ऑल राइट, अब क्लच बॉस के टीथ में बैठता है एंड इनसाइड द क्लच बॉस टीथ विल फिट द स्टील प्लेट. ये स्टील प्लेट भी यहाँ बैठता है, सो यू कैन सी ओवर ये स्टील प्लेट बैठता है. तो स्टील प्लेट में भी बहुत टाइम के यूजेस के बाद क्या होता है ना, बहुत रिगरस और बहुत रफ यूज़ के बाद क्या होता है, यहाँ पे स्टील प्लेट में भी यहाँ पे टीथ बन जाता है, ग्रूव बन जाता है. सी आई शो यू, आई हैव अ 135 वन ओवर हियर, यू कैन सी ओवर हियर ये ग्रूव्स बन जाते हैं यहाँ पे. यू कैन सी दोज मार्क्स ओवर हियर, आई गेस यू कैन सी ओवर हियर. तो ये जो मार्क्स हैं इसमें जो हम स्टील प्लेट बैठाएंगे, तो सेम थिंग विल हैपन एज इट वॉज हैपनिंग इन केस ऑफ द कॉर्क प्लेट. कॉर्क प्लेट और क्लच आउटर हाउसिंग के बीच में जो साउंड आ रहा था, वो हाउसिंग स्टील प्लेट और इसके बीच में आएगा. तो ये दोनों साउंड जब कम्बाइंड हो जाएगा, वन दीज टू साउंड गेट्स कम्बाइंड, तो ये साउंड बहुत ज़्यादा हो जाएगा. इट विल बिकम वेरी लाउड एंड यू विल हियर अ कंटिन्यूस कड़कड़ काइंड ऑफ नॉइस. सो इन दैट केस ऑल्सो यू विल नीड टू चेंज द बॉस. तो उस केस में भी हमें बॉस को चेंज करना पड़ता है. मैं आपको एक दो केसेस दिखाता हूँ, लेट मी शो यू फ्यू केसेस जहाँ पे कि ये जो ग्रूव के जो मार्क्स होते हैं, दोज ग्रूव मार्क्स एज यू कैन सी ओवर हियर, ये बहुत ही यू नो शार्प होते हैं और बहुत ही यू नो स्ट्रांग होते हैं. सो कीपिंग दिस साइड ओवर हियर, इफ यू नोटिस, इफ यू लुक वेरी केयरफुली, सी दिस, कैन यू सी ये मार्क आप देख रहे हैं यहाँ पर, कितना ज़्यादा ये डीप है. Even my screwdriver is getting feeling of, you know, those continuous speed breakers which we see on road na, वैसा वाला feeling आ रहा है. So ये groove देखिए कितना strict हो गया, कितना sharp है ये. And if you are fitting some plate over here, then you see. See, it is going inside. And again it is moving, है ना. तो देयर इज ऑप्शन कि जब ये ग्रूव बन रहा है, आप इसको हल्का हल्का फाइल कर रहे हैं, यू कैन फाइल इट अ लिटिल बिट एंड देन यू हैव टू फाइल इट इवनली ऑन ईच ऑफ दीज रेजर्स एवरीवेयर, ओवर हियर, ओवर हियर, एंड ईच ऑफ दीज रेजर्स यू हैव टू फाइल इट फ्रॉम बोथ द साइड्स एंड देन यू हैव टू, यू कैन ट्राई री यूजिंग इट. बट मोस्ट ऑफ द टाइम वो करने से दैट इज़ नॉट अ सक्सेसफुल आइडिया. इन दैट केस यू हैव टू अल्टीमेटली चेंज द बास्केट इटसेल्फ. सो ये वो साउंड, ये वो जगह है जहाँ से साउंड आती है. So I hope this is clear and you are able to get
वॉट आर द केसेज जहाँ के कि हमें प्रॉब्लम हो सकता है, एंड इन दीज आर द थ्री सोर्सेज फ्रॉम वेयर यू कैन गेट. एज मोस्ट ऑफ यू वेर आस्किंग दैट कि क्लच का साउंड का प्रॉब्लम है, क्लच का साउंड आता है, वॉट काइंड ऑफ नॉइज़ आई एम हैविंग, एंड ये वो जो भी बात है. तो ये तीन चार जगह हैं जहाँ से क्लच की साउंड आती है, और ये सारा रेमेडीज़ है आपको जो कि करना होगा, विच यू हैव टू डू. सो लेट मी ब्रीफ यू वंस अगेन कि इन केस इफ यू आर गेटिंग नॉइज फ्रॉम द जॉइंट ऑफ द क्लच बास्केट एंड द बेल, देन यू नीड टू गेट द यू नो रिवेट्स ओवर हियर एडजस्टेड, यू नीड टू चेंज द रबर्स ओवर हियर चेंज्ड, यू नीड टू गेट द रबर्स चेंज एंड रिवेटेड इट वंस अगेन, एंड देन इट विल बी वर्किंग फाइन. एंड इन केस इफ हियर आर स्कॉचिंग मार्क्स, अगर आपको यहाँ पर फिटिंग या दाग का मार्क्स आ गया, तो इसको हल्का सा आपको एक बार इसको फाइन फाइल से इसको आपको ब्रश करना होगा, एंड देन यू कैन ट्राई टू रीयूज इट. लेकिन आई एम वेरी श्योर दैट कि अगर बहुत ही फाइन है देन ओनली यू विल बी एबल टू रीयूज इट, एल्स यू विल हैव टू चेंज द बास्केट इटसेल्फ. और अगर आपके क्लच बॉस में अगर आपको प्रॉब्लम है, बॉस में भी अगर वही इशू है आपका, फ्रिक्शन प्लेट्स और स्टील प्लेट्स का इशू है, तो फिर अगर यहाँ पे भी स्कॉचिंग मार्क्स है तो आपको क्लच बॉस भी चेंज करना होगा. तो ये कुछ तीन चार जगह हैं जहाँ से कि हमारा क्लच का साउंड आता है, और दीज आर द फ्यू प्लेसेस फ्रॉम वेयर यू गेट द नॉइज ऑफ क्लच. एंड आई होप दिस विल बी हेल्पफुल फॉर मेनी ऑफ यू हु आर गेटिंग प्रॉब्लम इन द क्लच साइड, जिनको भी दिक्कत हो रहा है ट्रांसमिशन में. सो दिस वॉज वन ऑफ द वीडियो फ्रॉम द क्लच सीरीज, एंड देर आर मेनी मोर वीडियोज कमिंग रिलेटेड टू द क्लच सीरीज, जिसमें कि मैं आपको बताऊँगा क्लच के बारे में और भी कुछ बातें. तो कुछ दो तीन वीडियोस या हार्डली तीन वीडियोस और होने वाले हैं क्लच से रिलेटेड, और इसमें आपका सारा कुछ क्लियर हो जाएगा एंड यू विल नॉट बी फेसिंग एनी काइंड ऑफ प्रॉब्लम. सो स्टे ट्यून्ड इन द चैनल एंड यू विल गेट रेगुलर. थैंक यू ऑल फॉर वॉचिंग द वीडियोस. आई एम वेरी ग्लैड टू हियर योर कमेंट्स दैट दिस वीडियो वॉज वेरी हेल्पफुल. थैंक यू वेरी मच फॉर शोइंग योर सपोर्ट एंड कीप सपोर्टिंग लाइक दिस. दैट इज ऑल अ चैनल नीड्स एंड दैट इज ऑल अ क्रिएटर नीड्स फ्रॉम योर एंड. ट्यून एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब द चैनल फॉर रेगुलर अपडेट्स. And there are many more videos coming to the channel. See you in the next vlog. Take care. Bye-bye. Jai Hind.